हेलो एवरीवन, फिर से एक नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है दोस्तों। आज हम सीलिंग फैन का कनेक्शन देख सकते हैं दोस्तों। ये जो हमारा वाइट और रेड है उसको हम आपस में जोड़ देंगे। फिर से एक तो रेड पकड़ेंगे दोस्तों, जो हमारा रनिंग कॉयल है, और एक तो कंडेंसर का तार इसमें जोड़ देंगे। अब जो एक तो वाइट वाला जो दोस्तों स्टार्टिंग कॉयल है उस पर हम लोग जोड़ देंगे। अब दोस्तों जो हमारा रनिंग और स्टार्टिंग जो हम लोग एक तो जोड़े थे वो हमारा मैन होगा और एक तो रनिंग हमारा मैन होगा।